हाय फ्रेंड्स, सब्सक्राइब करें हमारे टेक्निकल फैसिलिटी चैनल को और लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए इस बेल आइकन को प्रेस करें। कि इस वीडियो में मैं आप लोगों को MP3 एप्लीकेशन के बारे में बताऊंगा। तो आप लोगों के फ़ोन में म्यूज़िक का ऑप्शन ज़रूर होगा, आप यहाँ से म्यूज़िक सुनते होंगे, लेकिन गाइज़ आप लोगों के फ़ोन में ओल्ड वर्ज़न होगा। अगर गाइज़ आप लोगों को वो अपडेट करना है तो सिंपली आप लोग पहले वाले जो म्यूज़िक में देखेंगे। तो गाइज़ अगर आप लोग अपने ओल्ड में देखते होंगे तो कहीं ना कहीं वन बना होगा, यानी कि अपडेट मांग रहा होगा। तो यहाँ पे मैं चेक फॉर अपडेट्स पे क्लिक करता हूँ, नेट ओपन कर लेता हूँ पहले। तो गाइज़ मैंने नेट ओपन कर लिया। अब यहाँ पे मैं आप लोगों को ये मैंने अपडेट कर लिया है। मैंने अपडेट जब किया है तो मेरे में कुछ इस तरीके का म्यूज़िक प्लेयर आ चुका है। तो यहाँ पे लिख गया है यू आर ऑलरेडी यूजिंग द लेटेस्ट वर्जन, यानी कि मेरे में पहले से ही लेटेस्ट वर्जन आ गया है। अब मुझे अपडेट करने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन जब अपडेट मांगेगा तो गाइस मुझे अपडेट करना है। अगर आप कभी MP3 म्यूज़िक प्लेयर अपडेट मांग रहा है एप्लीकेशन को तो आप उसको अपडेट कर लीजिए। यहाँ पे आप लोग ऑनलाइन म्यूज़िक सर्विस भी ले सकते हैं, यानी कि आप सब कुछ एग्री कर सकते हैं और उसके बाद में आप ऑनलाइन म्यूज़िक सुन सकते हैं। तो यहाँ पे मैं सेटिंग पे क्लिक करूँगा। लेकिन गाइस जो वीडियो टॉपिक पे मैंने बनाया है तो वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखना, मैं उसको भी बताऊँगा। तो ये नहीं कि वीडियो आप स्किप कर दीजिए। तो यहाँ पर आप जितनी भी म्यूज़िक सुनते होंगे, गाने सुनते होंगे अगर यहाँ पर, तो गाइस तो यहाँ पे इसका क्लियर कैच कर दीजिए ताकि आप लोगों का स्टोरेज बढ़िया सा बना रहे। तो मैं यहाँ पे इसका क्लियर कैच कर देता हूँ ताकि मेरा स्टोरेज बढ़िया तरीके से बना रहे। लेकिन अगर गाइज आप लोगों को कोई भी गाना, कोई भी सॉन्ग अगर आप लोग उसको कट करना चाहते हैं तो बहुत ही बढ़िया तरीके से कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे कोई सा भी सॉन्ग एक कट करके आप लोगों को दिखाता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कितनी अच्छी तरीके से कट होगा। बिना कोई एप्लीकेशन डाउनलोड किए आप MP3 सॉन्ग को कट कर सकते हैं। कोई भी एप्लीकेशन को डाउनलोड मत करिए ताकि आपका स्टोरेज भी फुल ना हो। आपके फ़ोन में ये ऑलरेडी पहले से ऐप है, तो इसके ज़रिए मैं आप लोगों को दिखाता हूँ कि आप कैसे कोई भी सॉन्ग को काट सकते हैं एकदम बढ़िया तरीके से। तो यहाँ पे मैं किसी भी सॉन्ग को चूज़ कर लेता हूँ। आप लोग वीडियो को शुरू से लेकर ज़रूर देखना लास्ट तक, ये नहीं कि स्किप कर दीजिए। तो मैं एक सॉन्ग चूज़ कर लेता हूँ जल्दी फटाफट। गाइस मैंने यहाँ पे सॉन्ग चूज़ कर लिया है। उसके बाद में मैं इस पर क्लिक करूँगा। अब इस पर क्लिक करने के बाद में मैं यहाँ 3 डॉट पे क्लिक करूँगा। 3 डॉट पे क्लिक करने के बाद में यहाँ पे लिखा हुआ है क्रॉप। तो अब हम क्रॉप पे क्लिक करेंगे। जब हम क्रॉप पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको किस पोजीशन से सॉन्ग को लेना है उस पोजीशन को सिलेक्ट कर लीजिए। तो गाइज मैं फटाफट सिलेक्ट कर लेता हूँ। आप लोग बने रहिए मेरे साथ और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए। वीडियो कितनी भी बड़ी हो जाए, वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखना प्लीज़। तो गाइज़ मैंने पोजीशन को सिलेक्ट कर लिया है। उसके बाद में यहाँ आप नीचे देख सकते हैं सेट एस रिंगटोन, यानी आप अपने रिंगटोन पे भी लगा सकते हैं। मैं यहाँ से इसको सेव कर लेता हूँ। गाइज़ सेव लिखा हुआ है तो आप यहाँ पे देख सकते हैं वो सेव हो चुका है। लेकिन अगर आप लोगों को ये जो हिमेश रेशमिया का ये जो फ़ोटो लगा हुआ है इस सॉन्ग पे, मतलब इस पे अगर आप लोग यहाँ पे अपना फ़ोटो लगाना चाहते हैं तो मैं इसकी नेक्स्ट वीडियो ज़रूर बनाऊँगा। और चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि आप लोगों के पास मेरी वीडियो सबसे पहले पहुंच जाए। मैं इसकी भी वीडियो बनाऊंगा गाइस कि आप यहाँ पे फ़ोटो को कैसे लगाएंगे विदाउट बिना कोई एप्लीकेशन को यूज़ किए, ताकि आपका स्टोरेज भी फुल ना हो। चलो यार, वीडियो यहीं तक थी। बहुत ही सिंपल छोटी वीडियो मैंने बनाई ताकि आप लोगों को समझ में आ सके सबके फ़ोन में। तो इसमें काफ़ी सारे अपडेट आए हुए हैं तो वीडियो बहुत बड़ी हो जाएगी, इसीलिए मैं बना नहीं रहा हूँ। आप लोग बताइए कि मैं अगली वीडियो बनाऊँ इस टॉपिक पे कि नहीं, और आप फ़ोटोज़ को कैसे लगाएंगे वो बताऊं कि ना बताऊं, आप लोग कमेंट में ज़रूर बताइए। तो चलो चलता हूँ। हाँ, और गाइज़ अगर टिकटॉक यूज़ करते हो तो गाइज़ टिकटॉक आओ, वीडियो देख लो, मेरी फॉलो करो या ना करो। तो चलो चलता हूँ। हाँ।